काना तुमर खासी 2 सप्ताह रुअत काहेला न इता के हल्का रे नहीं नो दिस मे बी ए केस ऑफ टीबी। तो टीबी वाला होचे गुटे बैक्टीरियल डिजीज जेना कि माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बोली बैक्टीरिया द्वारा हेसी। इतार सिम्पटम्स माने होचे तुमर खासी पूरा 2 सप्ताह रुअत का हवा तार संगे संगे तुमर खासी रे ब्लड भी बाहरीवा, चेस्ट भी पेन हवा और तार संगे संगे तुमके फीवर भी हवा और राती तुमके बहुत झाल हवा और तुमर वेट लॉस भी धीरे धीरे ही बसवा और तुमके बहुत अथा लागवा और तुमके खावार पीबार मन नहीं लागे न। जदि ई सिम्पटम्स माने तुमके देखबार के मिलु छे बोले संगे संगे गुटे डॉक्टर संगे कंसल्ट करूँ और निजर ट्रीटमेंट करूँ और एंता वीडियो देखवा ले संबलपुरी हेल्थ हब के फॉलो करूँ। धन्यवाद।